Good morning, and I'm here. Good morning, and I'm here. But my laptop is functioning. But my laptop is functioning. So I need to switch it off. Perfect, I did that. Ta-da! So simple. I like it when a bio teacher becomes quite a whiz kid, you know. A whiz kid is somebody who's really good with technology. So I feel really nice when I can handle technology. It makes me feel so nice. Maths people cannot teach biology, but a bio person can handle this entire studio and do well in technology. How cool is that? Yes, isn't it? Yes. That's the power. And I want each one of you to learn that, imbibe that, and become as cool as you can be, isn't it? Yes, I'm sure nobody can teach you NCERT marking series, organisms and population, chemistry, physics and maths, but a bio teacher can teach you biology and handle so much of technology. So why don't I give you a virtual tour of my super cool studio one of these days? Yes. Hello, chalo, okay, yes. So one day when I have time, I'm going to tell you a very emotional story about how I got a personal studio. And I really have to thank three people here for this amazing, amazing, amazing studio that I have. Can anybody tell me the name of those three people whom I need to thank for empowering me? Like I always say, my dear kids, you empower one person. I am through the empowerment of Vedantu, empowering thousands of students who come, or lakhs of students who come to Vedantu. So there are these three people I have to really take the opportunity and probably thank for giving this amazing opportunity to me to be able to stand here in front of you. And Anand sir, Vamsi sir, and Pulkit sir. Usha, Nikki and Pritesh did not set up the studio for me. Yes, they helped me, definitely. But this entire studio, my very own, extremely personal, in my residence here, is set up by Anand sir, Vamsi sir and Pulkit sir. Nothing but the founders of Vedantu, an organization for which I've been working for 10 years now. It's not a small deal. Yes, everybody. And obviously, I have Nikki, Usha and Pritesh, who are like the three pillars of V Biotonic. Yes. Super cool. So with that, why don't you give me a high five, everybody? Obviously, it is Nikki, Usha and Pritesh who are like the three super amazing pillars of V Biotonic. Yes. So good morning. Morning, it was really cold, around 6 degrees Celsius. Now it's slightly warm, around 15 degrees Celsius. So why don't we start our super amazing NCERT marking series? Are you as excited as I am? Yes. Excited? And look at this amazing remote that I have. Ta-dan, ta-dan! Isn't it like, wow. Technology pe technology, isn't it like super cool? Yes, nice little giz, whiz giz, whiz things. Yes, okay. चलिए तो क्लास को आगे बढ़ाते हैं और आज की सुपर डुपर कूल क्लास को शुरू करते हैं. चलिए विदाउट इवन वेस्टिंग वन सेकंड, दिस इज द वर्ल्ड्स मोस्ट अमेजिंग टेलीग्राम ग्रुप फॉर एटलीस्ट ऑल द मेडिकल एस्पिरेंट्स. लेट मी टेल यू राइट नाउ, द बेस्टेस्ट एवर टेलीग्राम ग्रुप, एंड अ टेलीग्राम ग्रुप विच इज गॉट द मैक्सिमम नंबर ऑफ, I think, aspirants in our country. इससे ज्यादा aspirants मुझे नहीं लगता किसी ग्रुप में है. We are close to 17,000. So the biggest medical or pre-medical, I think, telegram group of India. Yes or no? You have to be really proud that you are associated with this. We are the biggest medical telegram group of India in just 4 months. Just 4 months. How many months? My God. Not even 4 months completed. Not even 4 months completed. It's called Vedantu underscore Biotonic. Yes, everybody. How amazing is that? So please make sure you are a part of Vedantu underscore Biotonic, because all the information comes on this. Also, did I give you the logo of V Biotonic on our Telegram group? Did I do that right away? Give you the logo of V Biotonic on the Telegram group? Yes or no? On my screen, high five. Yes, ma'am. And what did I tell you on the logo? What did I tell you? Did I ask you that you have to put this as your status DP? In the morning class, did I ask you to put it as your status DP? Yes, but I still can see so many of you have not put it as your status DP. Why did I ask you to put it as your status DP? So that you get reminded that you don't even have to waste 1 minute. From all of us here, make sure you like, share and subscribe to our channel, guys. We work so hard. We work day and night only for you. So make sure all of you like, share and subscribe to our amazing channel. Will you do that, please? Will you all do that? Like, share, subscribe. You were not there, Ajita.
Yes, chaliye. Ab shuru karte organisms and population for the NCERT series 1 like for the very much in demand NCERT series 1 like on my screen. Done, 1 like. Guys, 400 of you watching. Come on, fast. Okay. Chaliye. Our living world is diverse. Right? Diverse hai, aapko pata hai. Tundra, alpine, tropical, rainforest, temperate, grasslands. It is very diverse. Right? We can try to understand its complexity by investigating processes at various levels of biological organization. Aap macromolecules, skin, tissue, hair ko dekh sakte hain, cells ko dekh sakte hain, tissues, organs, organism, ek single individual ko, population ko, communities ko, ecosystem ko, aur biomes ko. So can you see, this is the order. This is the order of growth. Yes? ये ऑर्डर को अरेंज करने के क्वेश्चंस आ सकते हैं. आपको पता है अरेंज आता है असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर. अरेंज असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर पे क्वेश्चंस आते हैं. यस यस एवरीबॉडी. चलिए आइए. राइट. सो ये इसके क्वेश्चंस आ सकते हैं आपके असेंडिंग और डिसेंडिंग वाले. ये इसका ऑर्डर है. असेंडिंग और डिसेंडिंग वाले आपके क्वेश्चंस आ सकते हैं. At any level of biological organization, हम दो सवाल पूछ सकते हैं. For example, when we hear the bulbul singing every morning in the garden, we may ask, how does the bird sing or why? How or why में ही ecology पूरी defined है. Why? तो why से question, how पे question आ जाएगा physiology का, vocal cords का, larynx का. Why में question आ जाएगा ecology का, mating patterns का, housing का, nesting का. The how type mechanism. Seek the mechanism, physiology. Physiology, vocal cord hai, true vocal cord hai, false vocal cord hai. But the why type of question, seek the significance of this process. Bachcho, late mat aao, aap ye mat socho ki class 10 minute baad shuru hogi. Kyun late aa rahe ho aap log? Kyun late aa rahe ho? Maine dekho test mein ye arrange karne wala question diya tha. जो बच्चे टेस्ट अटेंड करते हैं रेगुलरली मैंने अरेंज करने वाला क्वेश्चन दिया था. अरेंज करने वाला क्वेश्चन 100% एमसीक्यू है. सो आई एम ओनली गोइंग टू यूज द रेड सीरीज. राइट. फॉर द फर्स्ट क्वेश्चन माइट बी इन टर्म्स ऑफ वॉइस बॉक्स. देखो वॉइस बॉक्स का क्वेश्चन हो सकता है, लैरिंग्स का. दैट इज नॉट अ पार्ट ऑफ इकोलॉजी. नो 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 नो. राइट. तो हमें करना है हाउ नहीं करना है. हाउ इज फिजियोलॉजी. हमें आना है वाई. Why are night blooming flowers generally white in color? Because they tend to reflect the moonlight and become visible in the night. Right? और जितने भी nocturnal animals होते हैं, they can easily see the white color. इसीलिए गुमनाम है कोई जो गाना है ना, उसमें वो white color की साड़ी जला के आती है. गुमनाम है कोई. Yes, इसीलिए white color की साड़ी पहनी होती है और किसी color, red, orange, yellow, pink नहीं पहनी होती. Right everybody? समझ में आया? क्यों पहनी होती? बिकॉज रात को व्हाइट कलर शाइन करता है. समझ में आया आपको? तो ये व्हाइट कलर वाला याद रखना है. दिस इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. यू गेट माय पॉइंट एवरीबॉडी? व्हाइट कलर ग्लोज इन द डार्क. व्हाइट कलर ग्लोज इन द डार्क. राइट. हाउ डज अ बी नो विच फ्लावर हैज नेक्टर? नेक्टर गाइड्स होती है. द प्लांट मेक्स नेक्टर गाइड्स विच गाइड द बी. राइट. कैक्टस के पास थॉर्न्स क्यों है? बिकॉज फिजियोलॉजिकली अगर स्टोमेटा होगा लीव्स में, वॉटर लॉस बाय ट्रांसपिरेशन हो जाएगा. सो द लीव्स आर टर्न्ड इनटू थॉर्न्स. सो ये जितने ये लास्ट के तीन क्वेश्चंस है ना, इन पे डायरेक्ट एमसीक्यूज आ सकते हैं. हाउ डज अ चिक रिकॉग्नाइज द ओन मदर? इसको इम्प्रिंटिंग कहते हैं. इम्प्रिंटिंग. चिक जैसे ही आईज खोलता है ना, अगर आपको पता है आप चिक के सामने खड़े हो जाओ, चिक जैसे ही आईज हैच होता है नेस्ट एग, और उसके सामने जो भी खड़ा होगा वो उसको पहचान लेगा. दिस इज कॉल्ड एज इम्प्रिंटिंग. यू कैन गूगल इट एंड फाइंड इट आउट इन फ्रंट ऑफ मी राइट नाउ. सो द मोमेंट द बर्ड ओपन्स द आईज, वट एवर इट सीज फॉर द फर्स्ट टाइम, वो उसको अपनी मदर मान लेता है. सो इसीलिए आर्टिफिशियल जगहों पर जो बर्ड्स हैच करते हैं वो ह्यूमन्स को अपने पेरेंट्स मानने लग जाते हैं. आर्टिफिशियल जगहों पर जो भी चीजें हैच करती हैं वो ह्यूमन्स को अपनी पेरेंट्स इसीलिए मानने लगती हैं, बिकॉज जो भी चीज है सामने, दैट इज कॉल्ड एज इम्प्रिंटिंग. उनके दिमाग में इम्प्रिंट हो जाता है, ये मेरा पेरेंट है. इट्स अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इकोलॉजिकल कॉन्सेप्ट. वेरी इंपॉर्टेंट इकोलॉजिकल कॉन्सेप्ट. इज दैट क्लियर? इम्प्रिंटिंग. इम्प्रिंटिंग. मॉक टेस्ट पेपर्स आर स्टार्टिंग. बच्चों आ जाओ. यू हैव ऑलरेडी लर्नड प्रीवियस क्लासेस दैट इकोलॉजी जो सब्जेक्ट है वो इंटरेक्शन पढ़ता है. तो ये वाला वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है. इंटरेक्शन किसके बीच में होता है? फिजिकल एनवायरनमेंट, सॉइल, विंड, वॉटर, एयर, टेम्परेचर. राइट.
और बेसिकली बायोटिक के बीच में ऑर्गेनिजम्स जो हैं बायोटिक होते हैं और जो सॉइल विंड टेम्परेचर प्रेशर एयर एबायोटिक कंपोनेंट्स हैं, राइट. हमें फोर लेवल्स हैं बायोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के. ये फोर एमसीक्यू का डायरेक्ट क्वेश्चन हो सकता है. कौन से लेवल्स हैं बताइए? ऑर्गेनिज्म, पॉपुलेशन, कम्युनिटीज एंड बायोम्स. देखिए ऑर्गेनिज्म ये एमसीक्यू में आ सकता है, पॉपुलेशन, कम्युनिटी एंड बायोम. तो सबसे पहले हम किसको लेकर चल रहे हैं? ऑर्गेनिज्म को. फिर हम आएंगे आपकी पॉपुलेशन पे, फिर कम्युनिटीज पे और फिर बायोम्स पे. डन? इज दैट क्लियर? क्लियर दिखाई दे रहा है? कैन यू सी इट क्लियरली? क्लियरली दिखाई दे रहा है? डन? बफर तो नहीं कर रहा? बफर तो नहीं कर रहा है? बिल्कुल ठीक दिखाई दे रहा है, परफेक्ट. चलो चलो चलो. सो इकोलॉजी एट द ऑर्गेनिज्मिक लेवल एसेंशियली फिजियोलॉजिकल इकोलॉजी है. ऑर्गेनिज्म के अंदर क्या हो रहा है? फिजियोलॉजिकल है. फिजियोलॉजिकल, उसकी बॉडी कैसे फंक्शन कर रही है, वो इन्वायरमेंट पे कैसे रिस्पॉन्ड कर रहा है, फिजियोलॉजिकल है, राइट. और डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ ऑर्गेनिजम्स अलग अलग तरह से अडेप्ट होते हैं अपनी सराउंडिंग्स के लिए. दे अडेप्ट अकॉर्डिंग टू देअर सराउंडिंग्स. बच्चों एक बार रिफ्रेश कर लो, राइट. अडेप्ट करते हैं किसके लिए? अडेप्ट करते हैं सर्वाइवल के लिए. और सर्वाइव करके क्या करते हैं? रिप्रोडक्शन. अडेप्टेशंस पता है आपको? हर एक ऑर्गेनिज्म अपनी सराउंडिंग्स के हिसाब से अडेप्ट करता है. डिड चार्ल्स डार्विन टॉक अबाउट सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट? क्या चार्ल्स डार्विन ने सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट की बात की थी? तो उसमें भी तो अडेप्टेशन की ही बात कर रहे थे, राइट. तो आपको पता है जैसे जैसे सन घूमेगा वैसे वैसे हमें एनुअल वेरिएशंस होंगी कि नहीं होंगी? क्या आपको दो वर्ड्स पता है, विंटर सोलस्टिस और समर सोलस्टिस? लॉन्गेस्ट डे, शॉर्टेस्ट डे. आर यू अवेयर ऑफ द वर्ड्स कॉल्ड विंटर? राइट. अभी अभी नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्या पड़ रहा है? नॉर्दर्न हेमिस्फीयर इज वेरी कोल्ड नाउ. यस और नो? नॉर्दर्न हेमिस्फीयर इज कोल्ड नाउ. व्हेन इट विल चेंज, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर में मूव करेगा, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न में जाएगा, इट इज गोइंग टू बी वार्म, राइट. सो दिस इज ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन, राइट. व्हाट इज प्रेसिपिटेशन? बहुत बच्चे पूछ चुके हैं, बहुत बार आता है रेनफॉल. Precipitation is rainfall. Basically, देखो यहां rain and snow लिखा है, but basically precipitate means water exudes. So it is basically rainfall. और desert में, rainforest में, tundra में, what is the difference? Altitude, height, as well as precipitation. Rainforest में precipitation, temperature, इन्हीं का तो difference है. Yes or no? इन्हीं चीजों का तो डिफरेंस है. तो जो जो मैं बताती जा रही हूं, आई नो आपको बोरिंग लग रहा होगा, पर अभी क्लास लगा लो. मैं जितनी चीजें मार्क करवा रही हूं वो सारी बायो न्यूमेरिकल्स वाली चीजें हैं, बहुत इंपॉर्टेंट चीजें. चलिए मार्क करते हैं. रीजनल एंड लोकल वेरिएशंस विद इन ईच बायोम लीड टू द फॉर्मेशन ऑफ वाइड वैरायटी ऑफ हैबिटेट्स. तो हैबिटेट किसका पार्ट है? एमसीक्यू आ सकता है, हैबिटेट किसका पार्ट है? बायोम का. बायोम का. सो बायोम के अंदर, यस, अपनी एनसीईआरटी खोल के बैठिए. यस, हैबिटेट किसका पार्ट है? बायोम का. अब हमारे यू नो ऑन अर्थ एक्सट्रीम और हार्श हैबिटेट्स भी हो सकते हैं. कैन एनीबडी नेम अ एक्सट्रीम और हार्श हैबिटेट फॉर मी? कैन एनीबडी नेम अ एक्सट्रीम और हार्श हैबिटेट फॉर मी? बिल्कुल एनसीईआरटी बुक से रीड कर रही हूं. नेम, राइट. राजस्थान डेजर्ट, सहारा डेजर्ट, गोभी डेजर्ट, ओशन फ्लोर, वॉल्केनो, हाई माउंटेन टॉप्स, बॉइलिंग थर्मल स्प्रिंग्स जहां पे थर्मोफिलस एक्वेटिकस पाया जाता है, स्टिंकिंग कॉम्पोस्ट पिट जहां पे मीथेनोबैसिलस पाया जाएगा. मीथेनोबैसिलस मीथेन बनता है. इसलिए बहुत बार आप लोगों ने यह सुना होगा दैट सम पीपल वेंट डाउन टू क्लीन द सीवेज पाइप. सुना आप लोगों ने, कई लोग नीचे उतरे सीवेज पाइप क्लीन करने के लिए पर उनकी डेथ हो गई सीवेज पाइप में नीचे उतरते ही. हैव यू हर्ड ऑफ इट? बिकॉज मीथेन बनती है कॉम्पोस्ट. सुना आप लोगों ने, न्यूज़पेपर्स में पढ़ा है कि सीवेज पाइप क्लीन करने, ऐसे ही क्वेश्चंस आएंगे. प्लीज पे अटेंशन, मैं एक एक वर्ड समझा रही हूँ. प्लीज पे अटेंशन, क्योंकि वहां पे मीथेनो बैसिलस है, र्यूमिनोकोकस है, मीथेन प्रोड्यूस करते हैं. हमारी इंटेस्टाइन भी हैबिटेट है फॉर फ्यू हंड्रेड स्पीशीज ऑफ माइक्रोब्स लाइक लैक्टोबैसिलस, ईकोलाय. अंडरस्टूड? तो आपने ये जो चीजें हैं अंडरलाइन कर ली हैं. विच इज द वेटेस्ट प्लेस ऑन अर्थ? विच इज द वेटेस्ट प्लेस ऑन अर्थ? विच इज द वेटेस्ट प्लेस ऑन अर्थ? हिंदुस्तानी गेमर ध्रुव,
Maiswarnam. Yes, yes. Torrential ka matlab hota hai bahut zyada. Torrential ka matlab hota hai bahut zyada. Right? So ye dekho, ye jo photograph hai, tropical rainforest, Assam, Nagaland, Meghalaya, Manipur, Sikkim, deciduous forest. Deciduous forest hota hai aapke Punjab, Haryana. Right? Deserts aapko pata hai, Rajasthan. And sea coast aapko pata hai, this looks like your mangrove vegetation, sea coast. Your entire western ghats are your sea coast ke paas ka area. Right? Very good. Very good. Chalo. What are the key elements that lead to so much variation? MCQ ka direct question aa sakta hai. Direct. Direct. Key elements kaun se jo variation cause karte hai? Which of the following is the key element to cause variation? ABCD option. Which of the following is the key element to cause variation? ABCD option. Understanding. Which of the following is the key element to cause variation? Is that clear? Most important ones are key element, temperature, water, light, soil. Ye char hai. To aapka question ho sakta hai, which of the following are the key elements? Temperature, population, latitude and longitude, visibility next to the coast. Kya answer hua? Which of the following is the key element that lead to variation in physical environment? Temperature, latitude, longitude, closeness to the coast or latitude. Answer kya ho jayega? Temperature. Temperature. Akanksha Roy, love V Biotonic. Thank you, temperature. Right? Okay. Ab ye to physiochemical hai. Ye MC. Which of the following are physiochemical? Which of the following are physiochemical elements? Temperature, physiochemical bata rahi hu. Temperature, functioning of the blood vessels, functioning of the nervous system, or growth of the organism in a given ecosystem. So physiochemical answer kya likhoge? Functioning of the heart, functioning of the nervous system, temperature, or growth of the organism with respect to the soil. Kya answer likhoge? Temperature. Ye physiochemical bhi kehte hain. What is the other name for abiotic factors? MCQ aise hi aayenge. What is the other name for abiotic factors? Physiochemical, physiomechanical, mechanochemical, physico-mechanical. See? Confused ho gaye? Which of the following is the other name for abiotic factors? Physico-chemical, physico-mechanical, mechanochemical, physio-mechanical. See? Physiochemical. Samajh mein aa gaya? But iske ilawa humare paas biotic factors bhi hote hain. Biotic factors hote hain aapke pathogens, parasites, predators and competitors. Samajh mein aaya? Which of the following is the main biotic component in the intestine? E. coli, lactobacillus, both the above, villi of the intestine. E. coli, lactobacillus, both the above, villi of the intestine. Bataiye. E. coli, lactobacillus, both the above, villi of the intestine. Bataiye. Both the above. Both the above. E. coli bhi hoga, lactobacillus bhi hoga. Villi aapka biotic component nahi hai. Dekho, aise twist karke ecology ke MCQs aayenge, directly NCERT ki line se aayenge. Aap confuse ho jaoge, aapko pata nahi chalega aur gadbad ho jayegi. Aaya samaj mein. We assume that over a period of time, organism had through natural selection evolved adaptations to optimize its survival and reproduction in the habitat. Right? अब आप मुझे बताइए इस पे optimize पे question पूछती हूँ मैं आपसे. Optimize. Saline soil है. Saline soil biotic factor है आपका. Plant है आपका Sundarbans tree. मान लीजिए Sundarbans का tree है आपका. Avicennia है. Sonnerisia है. Which of the following is the most important characteristic for its survival? बिना options के बताइए. Which of the following is the most important characteristic for its survival? बताइए. मोस्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक न्यूमैटोफोर्स. नहीं नहीं नहीं, एक भी बच्चा ठीक नहीं बता रहा. सॉइल एंड टेम्परेचर. नहीं. विच ऑफ द फॉलोइंग इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक ऑफ सुंदरबन ट्रीज इन सेलाइन सॉइल फॉर द सर्वाइवल? नॉट इवन वन चाइल्ड इज राइट टिल नाउ. कैरेक्टरिस्टिक फॉर सर्वाइवल. सॉइल टेम्परेचर प्रेशर क्या बोलते जा रहे हो? क्या बोलते जा रहे हो? वेरी गुड देवशीष मोहंती. It is viviparous. It gives birth to live young ones. Because agar seed dal jayega saline soil mein, exosmosis ho jayega. It is viviparous.
Which of the following is the most important characteristic of Sundarbans tree in the saline soil for survival and reproduction? This question will come in NEET 2020. It is viviparous. Menti karne se concept karna. Aaiye concept kariye. Chaliye. Iska menti karvaungi thodi der mein abhi. Chaliye. Understood? Which of the following is the most important characteristic? Akshara, I'm speaking in English also. In the saline soil for the Sundarbans tree, which is the most important characteristic feature? It is viviparous nature. Is that clear? Understood how to do it? So this is how you have to read NCERT. Every line is important. Abiotic factors pe aa jaiye, temperature. Right? Ye aapka direct MCQ question hai. Most ecologically relevant environmental factor is temperature, precipitation, latitude, longitude, soil pH. Char option. Which of the following is the most relevant abiotic factor? Temperature, soil pH, latitude, longitude, precipitation. What is the answer? Temperature. Write it down. What is the answer? Temperature. MCQ, MCQ, MCQ. Now, this again. Temperature decreases from the equator towards the poles. That means equator pe maximum hota hai, Arctic, Antarctic pe kam hota hai. Right? Upar aur niche, Greenland, South Pole, North Pole, kam hota ja raha hai. Yes. So it ranges from sub-zero levels in polar areas and high altitudes to above 50 degrees Celsius in tropical deserts in summers. Right? Thermal springs aapko pata hai? Yellowstone National Park, thermal springs jahan pe dharti se pani nikal kar aata hai. Yes, everybody. Right? Very good. Deep sea hydrothermal vents, temperature is above 100 degrees Celsius. MCQ question. Manikaran hai. There is a Gurudwara in India by the name of Manikaran in Himachal Pradesh. Right, everybody? So there also there is a hot sulfur spring. Why do we call? Agar, dekho, I'll tell you a very beautiful story here. Kehte hai, agar us Gurudwara ke kund mein aap jaiye aur agar aap sarovar mein snan le lijiye, to any of the skin diseases cure ho jayenge. Definitely, it's a blessed place. It's a religious place. It's a blessed place. But hot sulfur springs have sulfur. And sulfur is a very strong antibiotic. It's a very, very strong antibiotic. They are generally called as hot sulfur springs. Have you heard of the Yellowstone National Park in America? So why is it called the Yellowstone National Park? Because there are hot sulfur springs. And whenever sulfur comes out of the soil and flows over the area or flows over the rocks turn yellow because of deposition of sulfur. That is the reason the name of the world famous national park is the Yellowstone National Park. Why is it called the Yellowstone? Because there are hot sulfur springs. And sulfur turns, it's something like povidine iodine, which turns everything that it touches yellow in color. Is that clear? Springs kuch nahi hote. There is lava hota hai earth ke beech mein. So the core of the earth is like a lava. It's very hot. So the water comes in contact with the lava or the core, and then when it comes to the surface, it's very, very hot. It's very, very hot. Is that clear? Right? So, you know, mango is a tropical tree. Mango is a very tropical tree. You grow mangoes in India, you grow mangoes in Mexico. But you cannot grow mangoes in Canada. Because Canada is not a tropical country, it's a temperate country. India is tropical. Did you understand? You can grow them probably in Hawaii because it's tropical. So, mango is tropical. Snow leopards cannot be found in Kerala. How can you find snow leopards in Kerala? Snow leopards are found in Alpine, Tundra region. Understood, everybody? First national park in the world is the Yellowstone National Park. It's also a World Heritage Site. Very important. I've talked in detail about the Yellowstone National Park in today's class. Perfect. Let's move ahead. Okay. So, aapko last line ek bar pad lijiye wahan pe kya likha hai. So, tuna fish is rarely caught beyond tropical latitudes of the ocean. Tuna jo bahut log khate hain, wo tropical areas mein pai jati hai. Kahan pe pai jati hai? Tropical. Right? Okay. अब आपको ये भी पता होना चाहिए कि टेम्परेचर बहुत इंपॉर्टेंट है एंजाइम काइनेटिक्स के लिए. कल कितने क्रैश कोरियंस ने मेरे साथ बायोमोलिक्यूल्स रिवाइज किया थोड़े दिन पहले. सो टेम्परेचर बहुत इंपॉर्टेंट है. एंजाइम का कर्व जा रहा है, जैसे ही 40 डिग्री सेल्सियस पार होगा एंजाइम्स इज गोइंग टू कम क्रैशिंग डाउन लाइक दिस. अंडरस्टूड? ओके. Now this is a sure shot MCQ question. A few organisms tolerate and thrive in wide range of temperatures. Wide. Can we stay in Sahara Desert? Yes. Can I stay in Tundra area? Yes. Can we stay in wide range? Can we stay in wide range?
Yes. What are we called as? Urethermal. क्या कहेंगे हम, क्या कहलाएंगे? Urethermal. Right? और जो narrow range में रहते हैं इनको हम क्या कहेंगे? Sterno थर्मल. नैरो रेंज में. क्या पोलर बियर को लेकर आप केरला में आ सकते हो? पोलर बियर को लेकर आप दिल्ली में आ सकते हो? पोलर बियर को लेकर आप बॉम्बे में आ सकते हो? बिल्कुल नहीं आ सकते हो. पोलर बियर नहीं रहेगा, पोलर बियर सिर्फ पोल्स के पास रहेगा. राइट, नैरो रेंज वालों को आप स्टीनो थर्मल कह सकते हो. तो आप थोड़े से यूरी थर्मल और स्टीनो थर्मल के एग्जाम्पल्स याद कर लीजिए. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू. राइट, और आपको पता है जब भी ग्लोबल टेम्परेचर्स इंक्रीज करेंगे, बिकॉज कार्बन डाइऑक्साइड एमिशंस बढ़ रहे हैं, सो व्हेनेवर द ग्लोबल टेम्परेचर्स आर गोइंग टू इंक्रीज, व्हाट इज गोइंग टू हैपन? विल द ओवरऑल पोलर आइस कैप्स मेल्ट, जिसकी वजह से वाटर लेवल इंक्रीज हो जाएगा? बिल्कुल बिल्कुल. यस एवरीबडी, बिल्कुल. चलो तो इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं. चलिए बच्चों, प्लीज पे अटेंशन, एक एक वर्ड इंपॉर्टेंट है इसमें. यूरीथर्मल और स्टर्नोथर्मल बहुत इंपॉर्टेंट है. टेम्परेचर के बाद सेकेंड कौन सी इंपॉर्टेंट चीज है? वॉटर. वॉटर, आपको पता है 70% ऑफ योर बॉडी इज वॉटर. राइट, तो आपको पता है कि डेजर्ट्स में पानी बहुत कम होता है, तो इसलिए मैं यहां लिख सकती हूं कि डेजर्ट्स एनिमल यूरिक एसिड सिक्रीट करेंगे. मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सारे के सारे डेजर्ट एनिमल्स यूरिक एसिड सिक्रीट करेंगे. कम ऑन, वन लाइक बच्चों, वन लाइक. 600 बच्चा क्लास देख रहे हैं, सिर्फ 500 लाइक आए हुए हैं आज के लेक्चर पे. बच्चों वन लाइक, वन शेयर, वन सब्सक्राइब. बताइए कोई है YouTube पे जो सुबह 6 बजे उठ के लाइव क्लास लेता है? आप पूरे YouTube में हजारों टीचर्स पढ़ा रहे हैं, कितने टीचर्स अकेले उठ के पूरा चैनल मैनेज करते हैं और सुबह 6 बजे क्लास लेते हैं? आप मुझे बताइए, बताइए कोई और टीचर है जो सुबह 6 बजे उठ के क्लास लेता है? बताइए बच्चों, आई एम लिसनिंग टू यू. बोलिए, यस आई एम लिसनिंग टू योर कॉमेंट्स. बताइए कोई भी और है जो सुबह 6 बजे उठ के क्लास ले रहा है? बता दो, अपने आप बताओ. तो एक लाइक बनता है या नहीं बनता है? बताइए, यस और नो. चलो वन लाइक बच्चों, वन लाइक. वानी मैम बनता है ना? चलिए आइए, लेट्स मूव अहेड, लेट्स मूव अहेड, लेट्स मूव अहेड. चले आगे बढ़े. चलो सो टेम्परेचर के बाद अगली इंपॉर्टेंट चीज वाटर है, और वाटर में मैंने आपको क्या बता दिया? यूरिक एसिड. सारे डेजर्ट एनिमल्स यूरिक एसिड सिक्रीट करेंगे, बिकॉज यूरिक एसिड इज एनहाइड्रस, बिना पानी के सिक्रीट हो जाएगा. और आपको पता है डेजर्ट्स में स्केल्स होंगे, ऑर्गेनिजम्स के ऊपर भी स्केल्स होते हैं, प्लांट्स के ऊपर थॉर्न्स आ जाएंगे. राइट, यू माइट थिंक दैट ऑर्गेनिजम्स लिविंग इन ओशंस, लेक्स एंड रिवर्स शुड नॉट फेस एनी वाटर रिलेटेड प्रॉब्लम्स, बट इट इज नॉट ट्रू. एक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स में केमिकल कॉम्पोजिशन और पीएच बहुत इंपॉर्टेंट है. क्या आप एक समुद्री पानी के फिश को ले जाकर रिवर में डाल सकते हो? क्या आप एक समुद्री पानी के फिश को ले जाकर रिवर में डाल सकते हो? येस या नो में जवाब दो, बताओ. थैंक यू भूमिका. क्या आप एक समुद्री पानी के फिश को ले जाकर डाल सकते हो? नहीं. क्या आप एक फ्रेश वाटर फिश को ले जाकर समुद्र में डाल सकते हो? नहीं, नहीं. राइट, सॉल्ट कॉन्सेंट्रेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत. द सॉल्ट कॉन्सेंट्रेशन और सैलाइनिटी पर 1000 इज लेस देन 5% इन इनलैंड वाटर्स. रिवर्स और लेक्स में 5% भी नमक नहीं होता. सी में 30-35% होता है, और 100% होता है कई हाइपर सैलाइन लगूंस में. लगूंस वो होते हैं जहां पानी समुद्र से अंदर आ गया, वहां पे कई बार 100% इतनी ज्यादा सैलाइनिटी होती है. इज दैट क्लियर? राइट, तो कई ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो फ्रेश वाटर में भी और सॉल्ट वाटर में भी दोनों जगह रह लेते हैं. इनको कहते हैं यूरी हैलाइन. क्या कहते हैं? यूरी हैलाइन. बट कई ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो सिर्फ और सिर्फ नैरो रेंज में रहते हैं, इनको कहते हैं हम स्टीनो हैलाइन. क्या कहेंगे? स्टीनो हैलाइन. 100% एमसीक्यू क्वेश्चन है, जो जो चीजें मैंने मार्क करी हैं. राइट, अगर आप फ्रेश वाटर वाले को सलाइन वाटर में डाल दोगे प्रॉब्लम होगी, सलाइन वाटर को फ्रेश वाटर में डालोगे प्रॉब्लम होगी. यूरी हैलाइन एंड स्टर्नो हैलाइन इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. डन बच्चों, डन. वेरी गुड, वेरी गुड. यस, बुल शार्क यूरी हैलाइन, बिल्कुल आपने ठीक बोला है. बच्चों ये एक बहुत बड़ी अनाउंसमेंट है, आपको पता होना चाहिए कि हमारा नीट का जो क्रैश कोर्स है, विच आई एम गोइंग टू बी टेकिंग फॉर क्लास 11th, अगर आप कोड यूज करोगे वानी ढींसा नीट, तो पूरा 11th आप मेरे साथ रिवाइज कर सकते हो क्रैश कोर्स में, जिसका प्राइस है सिर्फ 3325, ओनली फॉर रुपीज 3325 यू कैन रिवाइज द इंटायर 11th क्रैश कोर्स विद मी
full 11th crash course just for rupees 3325. So without any further delay, fatafat VDNT pe chale jaiye, vdnt.in/neetcc, use the code VDNEET. Chalo, aage badhte hain. राइट right? तो अब जैसे कि प्लांट्स प्रोड्यूस करते हैं, आपको पता है उनके पास सिर्फ एक सोर्स ऑफ एनर्जी है और वो सोर्स ऑफ एनर्जी है सनलाइट. कौन सी सोर्स ऑफ एनर्जी है? सिर्फ और सिर्फ सनलाइट. इज दैट क्लियर? राइट. तो आपको पता है जो हर्ब्स एंड श्रब्स हैं, ये बड़े बड़े पेड़ों की छाव में होते हैं, दे आर बिलो. सो नाउ कैन यू इमेजिन दैट दे आर यूज टू डूइंग फोटोसिंथेसिस इन लो लाइट? आर दे यूज टू डूइंग फोटोसिंथेसिस इन लो लाइट? Very important. इनके लिए एक वर्ड आता है स्कियोफाइट्स. ये क्वेश्चन एमसीक्यू में एटलीस्ट 10 times आ चुका है. जो नमकीन पानी में रह सके हैलोफाइट्स, जो पानी में रह सके हाइड्रोफाइट्स, जो दूसरे पेड़ के ऊपर उगे एपीफाइट्स. प्लांट्स विच ग्रो ऑन टॉप ऑफ अनदर प्लांट्स कॉल्ड एज एपीफाइट्स. शुड आई मेड अ एपीफाइटिक गार्डन, यू नो. I made an epiphytic garden for myself. Do you know, yesterday I had some time and I made a small little epiphytic garden for myself. Have you heard of the Fifi Islands? Have you heard of Fifi Islands? सुना है कभी आपने Fifi Islands है? So मैंने एक बहुत लंबा, इतना लंबा epiphytic garden बनाया. Do you want to see a photograph of it? It's a floating garden and an epiphytic garden. Do you want to see a photograph of it? Okay. So I'm going to put that photograph on the community page also. Done? Yes, everybody? Okay, perfect. I'll put the photograph on the community page. So, skiophytes are the shade-loving organisms. Shade-loving. Jo organisms shade mein rehte hai, skiophytes. The organisms which grow in water are hydrophytes. Those organisms which grow in salty conditions are halophytes. And those organisms which grow in salty conditions are halophytes. And those organisms jo dusron ke upar ugte hai are called as hydrophytes. Or epiphytes. Epiphytes. Is that clear? So, aapko photoperiodism pata hai? Short day plants and long day plants. Short day plants and long day plants. Maine aapko padhaya hai. Jaakar plant water relations or plant growth and hormones wala dobara lecture dekhiye please. Photoperiodism very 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 important. Foraging hota hai, hunting. To in organisms ki eating, organisms ki migration, aapko pata hai birds migrate karte hain. Do you know birds migrate? So organisms ki hunting, organisms ki migration jo hai wo sari ki sari depend karti hai on photoperiodism. Longest migratory cycle hota hai Arctic tern ka. Arctic tern. I've also clicked the Arctic tern with my own camera and my own hands, whose photographs I'm going to share on my Insta stories very soon. So I'm going to share a Insta story on my epiphytic plant garden created by my own hands and Arctic tern photography done by myself. Done, everybody? Yes. So ये जो migratory activities होती है, ये सारी daylight pattern में होती है. जब साइबेरिया में बहुत ठंड पड़ेगी, now listen to me, जब साइबेरिया में ठंड पड़ेगी, because of which the length of the day will shorten, दिन छोटा हो जाएगा, the birds will migrate depending on photo periodism. Is that clear? Right? तो जब organism dark हो जाएगा, जब पूरे का पूरा डार्क हो जाएगा एटमॉस्फेयर, तब वो माइग्रेट कर जाएंगे. राइट एवरीबॉडी? तो सोर्स ऑफ एनर्जी क्या होती है प्लांट्स और एनिमल्स की? सन. पर आपको पता है सन रेज में यूवी रेज भी होती है, स्पेशली यूवी बी एंड सी, विच इज वेरी वेरी डेंजरस. राइट. एंड गाइज, वन मोर लाइक प्लीज. यस, वन मोर लाइक. कम ऑन फास्ट एवरीबॉडी. यस, Fast. चलो, let's move ahead. कॉपी कर लिया आप सबने? Right? Among the red, green and brown algae that inhibit the sea, which is likely to be found in the deepest waters and why? Can anybody tell me the answer? I'm going to put it on the community page. Don't worry. Skiophytes are shade loving. I'm going to put it on the community page. Photoperiodism is dark and light. Which is the deepest sea water? कोई मुझे बता सकता है? Brown algae. Because brown के जो pigments होते हैं, जिसको laminaria कहा जाता है, जो brown के pigments होते हैं, laminarin जिससे iodine भी निकलता है, वो बहुत कम लाइट में सर्वाइव कर सकते हैं. रेड एंड ग्रीन एल्गी इज यूजुअली फाउंड ऑन द सर्फेस एंड द ब्राउन एल्गी विद फ्यूकोजैंथिन एज द पिगमेंट. राइट दिस डाउन. द ब्राउन एल्गी विद फ्यूकोजैंथिन एज द पिगमेंट इज फाउंड एट द बॉटम. अंडरस्टूड द नेचर एंड प्रॉपर्टीज. अब आ जाओ थर्ड वाले पे, दैट इज सॉइल. सॉइल, सॉइल का जो भी वर्ड है उसको एडेफिक फैक्टर्स कहते हैं. एडेफिक. व्हाट आर द फैक्टर्स ऑफ द सॉइल? एडेफिक फैक्टर्स. What are the factors of the soil? Edaphic. Is that clear?
राइट. देखो बेटा, रेड एल्गी भी बहुत डीप पाई जाती है. रेड एल्गी भी आप लोग ठीक बोल रहे हो, बहुत डीप पाई जाती है, रोडोस्पाइरलम वगैरह. बट जो डीपेस्ट होती है ब्राउन एल्गी इंटरमीडिएट भी है, और जो स्पेशली मैं बोल रही हूँ लैमिनेरिन वाली जो ब्राउन एल्गी है वो बहुत डीप भी पाई जाती है. फ्यूकोजैंथिन जिसमें पिगमेंट होता है, क्योंकि जो फ्यूकोजैंथिन पिगमेंट होता है वो बहुत लो लाइट में भी सर्वाइव कर सकता है. इज दैट क्लियर? राइट. बहुत लो लाइट में भी सर्वाइव कर सकता है. राइट. इट इज नॉट मेंशन्ड इन एनसीईआरटी, डोंट वरी अबाउट इट. एडिफिक वर्ड लिख लीजिए. एडिफिक फैक्टर्स आर द वंस विच आर फॉर सॉइल. परकोलेशन क्या होता है? कितना वाटर नीचे जा रहा है, ऐसे पानी कितना नीचे जा रहा है सॉइल में, दैट इज परकोलेशन. वाटर की वाटर होल्डिंग कैपेसिटी होनी चाहिए. ये मैक्सिमम वाटर होल्डिंग कैपेसिटी होती है लोमी सॉइल की. इट इज मैक्सिमम इन लोमी सॉइल. इसलिए लोमी सॉइल इज द बेस्ट फॉर इरिगेशन. और लीस्ट वाटर होल्डिंग कैपेसिटी होती है सैंडी सॉइल की. सैंडी सॉइल की यूवी बी एंड यूवी सी में यूवी सी इज द मोस्ट डेंजरस. और कितने ज्यादा टोपोग्राफी होता है, ऊपर कितने प्लांट्स उग रहे हैं, कितने प्लांट्स ऊपर उगेंगे, किस तरह के प्लांट्स उगेंगे, उस हिसाब से एनिमल्स आएंगे. इज दैट क्लियर? सो लोमी सॉइल जहां होगी वो बहुत फर्टाइल सॉइल होगी, ऑब्वियसली एनिमल्स बहुत ज्यादा होंगे. राइट. जो सैंडी सॉइल होगी उसमें कुछ भी ग्रो नहीं करेगा, एनिमल्स जो है वो बहुत कम होंगे. अब आ जाइए रिस्पॉन्स टू एबायोटिक फैक्टर्स. रिस्पॉन्स आपको पता है दो तरह के होते हैं. अगर मैं टेम्परेचर को नहीं कंट्रोल कर पा रही, दैट मींस माय बॉडी टेम्परेचर इज नॉट स्टेबल, माय बॉडी टेम्परेचर चेंजेस अकॉर्डिंग टू द एटमॉस्फेयर, तो जब बाहर बहुत ठंड पड़ेगी आई विल हैव टू गो इनटू अ टेम्पररी स्लीप विच इज कॉल्ड एज हाइबरनेशन. ऐसा भी हो सकता है कि जब बाहर देर इज एक्सट्रीम समर आई माइट हैव टू गो बैक टू स्लीप अगेन, दैट इज कॉल्ड एज एस्टिवेशन. या सो आई कैन अंडरगो हाइबरनेशन दैट इज विंटर स्लीप और एस्टिवेशन दैट इज समर स्लीप. वेरी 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 इंपॉर्टेंट ग्राफ, वेरी इंपॉर्टेंट ग्राफ. कॉन्फॉर्म का मतलब क्या होता है बेटा? कॉन्फॉर्म का मतलब होता है मान जाना. जैसा जैसा बाहर हो रहा है वैसा वैसा बॉडी के अंदर होना. दैट मीन्स वॉट एवर आर द कंडीशन आउटसाइड द सेम कंडीशन आर इन साइड माई बॉडी. राइट. सो नाउ आपको पता है ऑप्टिमल टेम्परेचर होता है 37 to 42 डिग्री सेल्सियस इज द यूजुअली ऑप्टिमम टेम्परेचर. एंड वी ऑलवेज ट्राई एंड कंट्रोल और मेंटेन द ऑप्टिमम टेम्परेचर और कॉन्स्टेंसी ऑफ द इंटरनल टेम्परेचर, जिसको होम्योस्टेसिस कहते हैं. इफ आई एम नॉट एबल टू मेंटेन होम्योस्टेसिस, राइट, सो बेंथिक एनिमल्स बच्चों वो होते हैं जो जमीन में सबसे नीचे पाए जाते हैं. डन. So, एक सबसे इंपॉर्टेंट, सपोज अ पर्सन इज एबल टू परफॉर्म हिज हर और बेस्ट व्हेन द टेम्परेचर इज 25 डिग्री सेल्सियस, विशेस टू मेंटेन इट सो, इवन व्हेन इट इज क्रॉचिंगली बाहर 40 है तो भी वो 25 मेंटेन कर रहा है, बाहर -5 है तो भी वो 25 मेंटेन कर रहा है, दैट इज कॉल्ड एज होम्योस्टेसिस. आई एम रेगुलेटिंग माई बॉडी टेम्परेचर एट 25 डिग्री सेल्सियस. बाहर बहुत ज्यादा है तो भी 25, बाहर बहुत कम है तो भी 25. पर अगर मेरा बॉडी टेम्परेचर बाहर के हिसाब से चेंज होता जा रहा है, इट इज गोइंग टू बी कॉल्ड अ conformer. Is that clear? Understood what are regulators and conformers? बहुत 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 important है. So how do, अगर बाहर -5 है और organism भी -5 पे पहुंच गया, minus बाहर 50 डिग्री है, ऑर्गेनिज्म भी 50 डिग्री पे पहुंच गया, सो द पर्सन है कुछ तो करना पड़ेगा ना, कुछ तो कोपिंग मैकेनिज्म होगा. ऐसी सिचुएशन के साथ कोप कैसे करेंगे? ऐसी सिचुएशन के साथ कोप करेंगे बाय अंडरगोइंग हाइबरनेशन विच इज विंटर स्लीप और एस्टिवेशन विच इज समर स्लीप, ताकि बहुत ज्यादा सर्दी में या बहुत ज्यादा गर्मी में वो अपने मेटाबॉलिज्म को रोक ले. पार्शियल रेगुलेटर्स वो होते हैं जो एक लेवल तक ही अपने टेम्परेचर को रेगुलेट कर पाते हैं, उसके आगे रेगुलेट नहीं कर पाते हैं. गाइस, कैन यू गिव मी अ लाइक प्लीज गाइस? So, ये रहा आपका रेगुलेटर्स और वो रहा आपका कॉन्फॉर्मर्स. मैं आपको पूरी तरह अच्छे से समझा देती हूँ. राइट. सो कई ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो होम्योस्टेसिस, मतलब कांस्टेंट टेम्परेचर, कांस्टेंट वर्ड इंपॉर्टेंट है, कांस्टेंट बॉडी टेम्परेचर, कांस्टेंट ऑस्मोटिक कॉन्सेंट्रेशन किडनी की वजह से मदद कर पाते हैं. ये वर्ड सबसे इंपॉर्टेंट है. मैमल्स इतने सक्सेसफुल क्यों है, क्यों दुनिया भर में मैमल्स पाए जाते हैं, प्लीज इसको अंडरलाइन कीजिए. तब तक मैं साइड में आई हूं, प्लीज फटाफट इसको अंडरलाइन कीजिए.
मैमल्स इतने सक्सेसफुल इसीलिए हैं क्योंकि मैमल सबसे ज्यादा अपने बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट कर पाते हैं. द सक्सेस ऑफ द मैमल्स इज ओनली बिकॉज दे आर एबल टू मेंटेन अ कॉन्स्टेंट बॉडी टेम्परेचर. इज दैट क्लियर? यस. सो वी आर एबल टू मेंटेन अ कॉन्स्टेंट बॉडी टेम्परेचर ऑफ 37 डिग्री सेल्सियस. जब समर्स है और हमारा बाहर का बॉडी का टेम्परेचर ज्यादा है, वी स्वेट टू कूल डाउन द बॉडी. और जब विंटर्स है तो आपको पता है हम शिवरिंग करते हैं जिससे हमारी मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करती हैं. आर यू एबल टू रीड दैट? वी आर एबल टू मेंटेन अ कॉन्स्टेंट बॉडी टेम्परेचर. प्लांट्स बेचारों का कोई कॉन्स्टेंट बॉडी टेम्परेचर नहीं होता है. यस और नो? सो ये क्या है आपके रेगुलेटर? दे रेगुलेट द बॉडी टेम्परेचर. अब बाहर के टेम्परेचर के हिसाब से अपनी बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट कर पाते हैं. कॉनफॉर्म. आप देख रहे हो कितना परसेंटेज है कॉनफॉर्मर्स का. मैमल्स बहुत कम है. राइट? ये वर्ड दिख रहा है? एम्बियंट मींस बाहर का. समझ में आया? जितनी भी कोशिश करो, कई लोग एयर कंडीशनर नहीं अफोर्ड कर सकते तो इन लोगों को गर्मी लगेगी. तो बाहर टेम्परेचर 50 डिग्री सेल्सियस है, इनका टेम्परेचर 50 पहुंच जाएगा. अंदर अगर कभी टेम्परेचर -12 हो गया, इनका टेम्परेचर -12 हो जाएगा. इज दैट क्लियर? ये सबसे इंपॉर्टेंट है बेटा. थर्मो रेगुलेशन एक बहुत एक्सपेंसिव प्रोसेस है. एसी लगाना आसान काम नहीं है. बॉडी का टेम्परेचर मेंटेन करना एक बहुत एक्सपेंसिव प्रोसेस है. ये ऑर्गेनिजम्स इतना एक्सपेंसिव प्रोसेस नहीं पूरा कर पाते. इज दैट क्लियर? जैसे कि श्रूज, छोटे से श्रूज होती है, छुछुंदर, हमिंग बर्ड, बहुत छोटे हमिंग बर्ड होते हैं. इतने छोटे छोटे हमिंग बर्ड्स होते हैं. राइट और रॉन्ग? मैंने बहुत हमिंग बर्ड्स के बारे में आर्टिकल्स लिखे हैं. राइट? और ये आर्टिकल्स, एंड सी व्हेन आई टॉक अबाउट इंस्टाग्राम, आप अगर कभी भी मेरा इंस्टाग्राम फॉलो करते हैं, इट्स वेरी इंफॉर्मेटिव बिकॉज इट्स बेसिकली वॉचिंग लाइक अ नेट जियो चैनल. उसके ऊपर बहुत आर्टिकल्स है, एंडेमिक स्पीशीज के ऊपर आर्टिकल्स है, उसके ऊपर बर्ड्स के ऊपर आर्टिकल्स है, एनिमल्स के ऊपर आर्टिकल्स है. उसमें ऐसी कोई ऐसा कुछ नहीं होता उसमें कि आपको कोई फोटो मिलेगी और उस फोटो में कुछ लिखा होगा. अगर आपने कभी फॉलो भी किया है, उसमें बहुत इंफॉर्मेशन होती है और कहीं ना कहीं उसमें इंफॉर्मेशन आप शायद नीट के एमसीक्यू सॉल्व करने के लिए भी यूज कर सकते हो. तो मैंने हमिंग बर्ड पे आर्टिकल्स लिखे हुए हैं. यस, हमिंग बर्ड्स के सर्फेस एरिया पे आर्टिकल्स, ऐसी चीजें मिलेंगी आपको. राइट? सो कई बच्चे कह रहे हैं मैम इंस्टाग्राम पे, अगर आप इंस्टाग्राम फॉलो भी करते हो तो आपको सिर्फ ऐसी चीजें मिलेंगी. आपको कोई मतलब, इट इज नॉट अ बॉलीवुड अकाउंट, इट्स अ प्योर बायो बॉटनी जूलॉजी अकाउंट. यस एवरीबॉडी, चलिए आइए. राइट एवरीबॉडी, चलिए. इट्स अ वेरी प्योर, इट्स अ प्योर बॉटनी. इट्स लाइक अ, इट्स लाइक अ, यू नो, लाइक नेट जियो चैनल और समथिंग लाइक दैट. Yes, it's a very informative Insta ID. It's not a fun Insta ID, not at all. आइए, so यहाँ पे hummingbirds तो मैंने बहुत बार देखे, इतने small होते हैं. मुझे hummingbirds से ही Insta याद आया. बहुत small होते हैं और बहुत energetic होते हैं. ये जब तक अपना nectar suck कर रहे हैं, continuously wings का flip flap मारते रहते हैं. इसकी वजह से ये इतने छोटे होते हैं. It's not possible for them कि अपनी इतनी energy लगाओ और temperature को regulate करो. Not possible for them. Is that clear? अब small animals, ये जो point मैं बताने जा रही हूँ ना, 500% MCQ आएगा इसमें से. 500% MCQ, not one, not two, but 500% MCQ आएगा. Guys, will you please like the lecture before we move ahead? Please, will you please like the lecture before I move ahead? It's the smallest bird. Yes. Will you please like the lecture? चलो आओ. So, जितना एनिमल स्मॉल होगा, हैव अ लार्ज सरफेस एरिया रिलेटिव टू देयर वॉल्यूम, दे टेंड टू लूज बॉडी हीट वेरी फास्ट व्हेन इट इज कोल्ड आउटसाइड. दिस इज द मेन रीजन व्हाई वेरी स्मॉल एनिमल्स आर रेयरली फाउंड इन पोलर रीजन्स. इतनी जल्दी बॉडी हीट उनका खत्म हो जाता है, इसलिए बहुत छोटे ऑर्गेनिजम्स की सारी बॉडी हीट बाहर चली जाएगी. दैट इज व्हाई दे आर नॉट फाउंड इन साउथ पोल एंड नॉर्थ पोल. अंडरस्टूड? राइट? सो कॉन्फर्म का मतलब है फॉलो करना. कॉन्फर्म, मान जाना. जो वानी मैम बोल रही है वो आप मानोगे, पढ़ाई करोगे. इज दैट क्लियर?
Hummingbird is the only bird which can fly backwards, but not all varieties of hummingbirds. Hundreds of varieties of hummingbirds are there. So, jab stressful condition bahut badh jati hai, jab bahut bahut stressful condition badh jati hai, to birds jo hai wo migrate kar jate hain. Kya kar jate hain? Migrate. Migratory birds hote hain. For example, Arctic terns. For example, Siberian cranes. Ye sab migrate kar jate hain. Ye Arctic aur cold regions se warmer regions. From the northern hemisphere, they go down towards the southern hemisphere. Is that clear? They migrate. Right, everybody? Okay. Understood? From Delhi to Shimla for the duration of summer. ठीक है, ये तो आपका है, but आपको generally आपको ये वाला कोई नहीं पूछेगा आपको. साइबेरिया से राजस्थान में आ जाते हैं, ये MCQ पूछेगा, ये कोई नहीं पूछेगा आपसे. Migrate. Done everybody? Any doubts? चलो, चले आगे बढ़े. Migration भी कर लिया हमने. Perfect. तभी मैं और यस और बेटा ये 12th का क्रैश कोर्स है. अगर आपको 12th का क्रैश कोर्स चाहिए तो भी आपके पास एक गोल्डन से भी बड़ी अपॉर्चुनिटी है. इवन फॉर द 12th क्रैश कोर्स आइए फटाफट क्लास ज्वाइन कीजिए. जस्ट वीडी नीट का कोर्स लगाइए, पूरी 12th का क्रैश कोर्स, फुल 12th क्रैश कोर्स. vdnt.in/12thneetcrashcourse. इज दैट क्लियर? यू विल बी गेटिंग इट एट अ प्राइस ऑफ जस्ट अबाउट 11,400 if you say you have Vani Ma'am superpower, that is VD neat. Suspend का मतलब क्या होता है? मतलब छोड़ छाड़ के बैठ गया. कई बार आप बहुत टेंशन में आ जाते हो ना पढ़ाई करने में, बस अब नहीं होगा, छोड़ दिया बुक्स, जैसे हैं बंद की चले गए. Suspend, you leave it, right? They are under so much of stress, long periods, they just leave it. Yes, metabolism को suspend कर दिया, या hibernate कर गए, या estivate summer sleep कर गए, they have just left it, right? और जब favorable, बहुत unfavorable conditions lakes में आ जाएं, जितने भी आपके plankton species हैं, वो भी reproduce करना छोड़ देती हैं, lakes भी लगभग frozen हो जाती हैं, planktons, phytoplanktons और zooplanktons नहीं होते हैं, that's also a diapause, it's a pause, understood? Yes, everybody. I think my Instagram ID, I don't remember it, bachcho. Pata nahi, main zyada dhyan nahi deti Instagram pe, to mujhe yaad nahi hai. I'm not sure, but mujhe lagta hai ye hai. I think so. Kai bachche hain mere Insta mein, to unko pata hoga. I think, I'm not sure. Yes, everybody. So this is your suspension. Is that clear? Yes. मतलब मैं इतना सिर्फ एनिमल्स और बर्ड्स का पोस्ट करती हूं और फ्रेंड रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करती हूं, मुझे याद नहीं है क्या है. डन डन डन. चलो लेट्स गो अहेड. अडैप्टेशंस वेरी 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 इंपॉर्टेंट. अडैप्टेशंस बहुत इंपॉर्टेंट है. अडैप्टेशंस का मतलब क्या होता है? अब मैं एक ऐसा ऑर्गेनिज्म हूं जो बहुत ज्यादा कोल्ड में नहीं रह सकती या बहुत ज्यादा गर्मी में नहीं रह सकती. हाउ विल आई अडैप्ट टू द एनवायरमेंट? हाउ विल आई अडैप्ट? फुल अटेंशन इन द क्लास. हाउ विल आई अडैप्ट? वेरी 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 इंपॉर्टेंट. सो सबसे पहला अडैप्टेशन क्या क्या है? माइग्रेट कर लूंगी from cold climates to the warmer climates, right? So this is also a type of adaptation, but usse zyada main apni body mein kya change laungi, main apni body ki functioning mein kya change laungi aur main apne behavior mein kya change laungi so that I can adapt. Is that clear? So, जो kangaroo rat है, उसको ज़िंदगी भर it does not have even one drop of water. बिल्कुल भी it does not get even one drop of water. Very, very important announcement. Please pay attention. उसको एक भी drop of water नहीं मिलता, but वो fat को burn करके पानी ले लेता है. Fat oxidation. It burns the fat to get water. जितने भी desert plants होते हैं, they have a very thick cuticle on the leaf surface to minimize water loss. इनमें आपको पता है desert plants में sunken stomata होगा. Thick cuticle होगा. Done? These are the adaptations. Any doubts?
1000 टाइम इंपॉर्टेंट ही यस राइट. इनके स्टोमेटा क्लोज होंगे, ओपनशिया जो आपको पता है ओपनशिया स्टोमेटा क्लोज होंगे राइट. और ओपनशिया आपको पता है ओपनशिया के अंदर थॉर्न्स होंगे, स्पाइन्स अगेव ओपनशिया थिक क्यूटिकल होगा. सो दीज आर दी अडेप्टेशन. कर लिया आप सबने कॉपी? यस. एंड दे फॉलो कैम साइकिल, क्रैसुलेसियन एसिड मेटाबॉलिज्म फॉलोड बाय जेड प्लांट. कितने प्लांट मॉर्फो के लेक्चर जो मैंने घर से लिए आपको दिखाए हैं राइट. एलन्स रूल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. एलन्स रूल देखो बेटा, हमारी जो एक्सट्रीमिटीज है लाइक ईयर्स एंड टेल्स, ऑब्वियसली ह्यूमन बींग्स में तो टेल नहीं है, इनसे बहुत हीट लॉस होता है, बहुत हीट लॉस होता है. तो जितने भी कोल्ड क्लाइमेट के एनिमल्स होंगे लाइक आर्कटिक फॉक्स, हीट लॉस को मिनिमाइज करने के लिए शॉर्टर ईयर्स एंड लिम्स होंगे. टेल्स ईयर्स लिम्स शॉर्ट होंगे, फैट की लेयर होगी. आपको पता है व्हेल्स के अंदर कितना बड़ा फैट की लेयर होती है? यस और नो? राइट. अगर आप कभी जोजिला तक गए हो, अगर आप कभी यू नो यू बीन टू ले लद्दाख, सो आपको पता होगा एल्टीट्यूड सिकनेस होती है. इट्स अ वेरी हाई एल्टीट्यूड, बहुत हाइट है, 19,000 फीट एंड अबव राइट एवरीबडी. सो आपको पता है यहां पर बॉडी जो है वो आरबीसी का नंबर बढ़ा लेती है जिसको पॉलीसाइथीमिया कहते हैं. वेरी इंपॉर्टेंट, पॉलीसाइथीमिया वेरा, आरबीसी का नंबर बढ़ा लेगी आप बॉडी. यस, क्यों बढ़ाएगी आरबीसी का नंबर? ब्लड सेल काउंट, सो दैट द अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन इज मोर. तो प्लेन्स में जो लोग रहते हैं उनकी बॉडी से ज्यादा आरबीसी काउंट होता है ड्यू टू डेफिशिएंसी ऑफ ऑक्सीजन राइट. और आपको पता है सारा हमारी बॉडी की एंजाइम्स आर मैक्सिमली एक्टिव एट 37 डिग्री सेल्सियस. तो 100 डिग्री सेल्सियस पे ऑर्गेनिजम्स कैसे रहते हैं? मैंने आपको डीएनए कराया है, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन करवाया, बायोटेक्नोलॉजी कर रहे थे हम कल की क्लास में. क्रैश कोरियंस हाई फाई दो मुझे, कम ऑन क्रैश कोरियंस. हम कल की क्लास में बायोटेक कर रहे थे तो हमें पता है टैक पॉलीमरेज होती है, इनके पास स्पेशल एंजाइम होती है थर्मोफिलस एक्वाटिकस की, टैक पॉलीमरेज. यस और नो? यस और नो? चलिए राइट. तो ये जो फिशेस रहती हैं जो बिलो -5, -10, -15 डिग्री सेल्सियस में रहती हैं, ये कैसे रहती है इतनी एक्सट्रीम कंडीशंस में? कोई मुझे बता सकता है फ्रीजिंग टेम्परेचर में कैसे रहती हैं फिशेस? कोई एनीबडी कैन टेल मी द आंसर टू दिस? इनका बॉडी फ्रीज क्यों नहीं होता है? एनीबडी, आई एम रीडिंग योर कॉमेंट्स. मेन कमेंट में लिख के बताएगा कोई? ग्लॉगर्स रूल फॉर डार्क स्किन, यस. एंटी फ्रीज प्रोटीन होता है, दे हैव एंटी फ्रीज प्रोटीन इन द ब्लड. यस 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 यस. सो जो डेजर्ट लिजर्ड्स लैक द फिजियोलॉजिकल एबिलिटी दैट मैमल्स हैव टू डील विद हाई टेम्परेचर ऑफ देयर हैबिटेट बट मैनेज टू कीप देयर बॉडी टेम्परेचर फेयरली कॉन्स्टेंट बाय बिहेवियरल मीन्स. वो धूप में आती हैं, धूप में दिन में एब्जॉर्ब करती हैं हीट. आपने देखा होगा उसको सन बेस्किंग कहते हैं राइट. दे कम एंड सिट आउट ऑफ द डेजर्ट ड्यूरिंग मॉर्निंग टाइम. इज दैट क्लियर? एलन्स रूल क्या होता है बेटा? पेरिफेरीज छोटी होती हैं, टेल ईयर्स पेरिफेरी, क्योंकि जो बॉडी की एक्सट्रीमिटीज है इनसे हीट लॉस होगा. तो जितना ऑर्गेनिज्म पोलर एरियाज में रहेगा, कोल्ड एरियाज में रहेगा, पोलर एरियाज में रहेगा, एक्सट्रीमिटीज उतनी छोटी होती रहेगी. इज दैट क्लियर? आ जाइए पॉपुलेशन एंड एट्रीब्यूट्स पे. डन एवरीबडी? राइट. एंटीफ्रीज प्रोटीन होता है, शैपरॉन प्रोटीन्स कहते हैं उसको. डन एवरीबडी? गिव मी अ हाई फाइव गाइस. वन मोर लाइक ऑन द लेक्चर प्लीज. सन बास्किंग इज डन बाय दोज रेप्टाइल्स जो बहुत ठंड में रहते हैं. सो दोज रेप्टाइल्स जो डेजर्ट्स में रहते हैं वो सन बास्किंग करते हैं, दे गो टू द सन एंड एब्जॉर्ब द हीट. राइट. अब आ जाइए आप पॉपुलेशन एट्रीब्यूट्स पे. बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट आ गया अभी पॉपुलेशन एट्रीब्यूट्स. राइट. आपको पता होना चाहिए दैट मेजॉरिटी ऑफ देम जो पॉपुलेशन है बहुत वेल डिफाइंड जियोग्राफिकल एरियाज में रहते हैं. राइट. रिसोर्सेज सेम है, इंटरब्रीड करते हैं जो भी. और ये सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड है, ये वर्ड कम से कम 500 टाइम्स आ चुका है. पॉपुलेशन की सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है दे शुड बी एबल टू फ्रीली इंटरब्रीड. जब तक पॉपुलेशन इंटरब्रीड नहीं कर सकती हम उसको एक एक पॉपुलेशन नहीं मानेंगे. राइट एवरीबडी? राइट. तो आ जाइए अब हम पॉपुलेशन के बारे में डिटेल में पढ़ते हैं. राइट. इकोलॉजी को एवोल्यूशन से लिंक करने वाला जो बीच का पार्ट है वो
पॉपुलेशन है, इकोलॉजी को एवोल्यूशन. इस लाइन में और कुछ नहीं आता. आगे बढ़ते हैं, जो इसके ग्राफ्स हैं वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. गाइज विल यू ऑल्सो हिट द सब्सक्राइब बटन, बहुत इंपॉर्टेंट है. गाइज विल यू ऑल हिट, इट इज वंडरफुल. अच्छा ये बताओ, ये क्लासेस कंटिन्यू करें, आपको फायदा हो रहा है? तो मैं रोज आकर आपको एनसीईआरटी मार्किंग कराऊं, आपको फायदा हो रहा है? से यस मैम. यस, आज तो बहुत बच्चे थे, 530-540 बच्चे थे. कराया जाए पूरी एनसीईआरटी, आपको ऐसे समझाई जाए, मार्क करवाई जाए? यस, पक्का. आप लोग रोज आएंगे, क्लास देखेंगे, लाइक बटन प्रेस करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, पक्का करेंगे. वेरी गुड, वेरी गुड. आ जाइए. ओके, तो पेन फिर से गिर गया है, पर ये किसी को पता नहीं चलेगा, क्योंकि अगर पेन चंडीगढ़ में गिरा है तो बैंगलोर तक आवाज नहीं जाएगी. यस एवरीबॉडी, चलिए शुरू करें. यस, पेन फिर से गिर गया था एज यूजुअल. आपको पता होगा जो पुराने बच्चे, हर बार पेन गिर जाता है, पर पेन यहां पे गिरा तो चंडीगढ़ में पेन गिरने से बैंगलोर में पता नहीं चलेगा. यस एवरीबॉडी, चलो तो आगे बढ़ते हैं. बफर तो नहीं कर रहा अभी, ठीक है? इज इट फाइन? चलो आ जाओ. सो पॉपुलेशन की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, राइट? इंडिविजुअल हैज बर्थ एंड डेथ, बट पॉपुलेशन में होता है बर्थ एंड डेथ रेट्स. किस रेट पे पॉपुलेशन ग्रो कर रही है? अगर बर्थ रेट ज्यादा है और डेथ रेट कम, तो इट इज अ पॉपुलेशन विच इज ग्रोइंग. अगर बर्थ रेट कम है और डेथ रेट ज्यादा है, इट इज अ पॉपुलेशन विच इज डिक्रीजिंग. तो हम रेट्स के करते हैं. अगर पॉन्ड में 20 लोटस प्लांट्स हैं एंड थ्रू रिप्रोडक्शन 8 न्यू प्लांट्स आर एडेड, तो करंट पॉपुलेशन होगी 28. तो 8/20 मतलब 0.4 ऑफस्प्रिंग्स पर लोटस पर ईयर, राइट? तो 40 फ्रूट फ्लाई है, 40 फ्रूट फ्लाई डाइड ड्यूरिंग अ स्पेसिफाइड टाइम इंटरवल एंड से अ वीक, द डेथ रेट विल बी 4 out of 40, दैट मींस 0.1 इंडिविजुअल फ्रूट फ्लाई. तो आपको रेट कैसे कैलकुलेट पता करना है, पता चल गया कितना डाइड बाय टोटल पॉपुलेशन, कितना लिविंग बाय टोटल पॉपुलेशन. किशन बहुत जल्दी, बहुत जल्दी, बहुत जल्दी 12th बोर्ड्स के लिए 2 दिन में हम कुछ लेकर आ रहे हैं. हैप्पी? अगले 2 दिन में 12th बोर्ड्स के लिए कुछ लेकर आ रहे हो? कितने बच्चे खुश हैं इस अनाउंसमेंट से बता दो. 2 दिन में 12th बोर्ड्स के लिए कुछ आ रहा है. हैप्पी? डन? टेंशन मत लो. सेक्स रेशियो, सेक्स रेशियो क्या होता है बेटा? आपके कितने मेल और फीमेल हैं एक पॉपुलेशन में, कितने मेल और फीमेल है. तो आपको रेट कैलकुलेट करने का क्वेश्चन आ सकता है और मेल और फीमेल का क्वेश्चन आ सकता है. अब मैं बहुत जल्दी कुछ फिजिक्स और केमिस्ट्री का भी कर रही हूं, बट मैं आपको ज्यादा इंफॉर्मेशन देकर झूठे वादे नहीं करना चाहती. थोड़े दिन आप हमारे साथ बने रहिए, इसलिए बहुत जरूरी आप हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए. आई एम कमिंग अप विद समथिंग सुपर डुपर कूल फॉर योर फिजिक्स एंड केमिस्ट्री ऑल्सो. डन? हैप्पी? ठीक है, बस आप हमारे चैनल को सपोर्ट करते रहिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिए. सो आपको पता चल गया एक्सपैंडिंग पॉपुलेशन, आपको पता चल रहा है. ये ग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट है. आपको दिख रहा है प्री रिप्रोडक्टिव कितनी ज्यादा है, मतलब ये अभी रिप्रोड्यूस करेगी. प्री रिप्रोडक्टिव जब सबसे ज्यादा है, बेस आपका प्री रिप्रोडक्टिव से बना है, जैसा इंडिया में है 16-20 एज ग्रुप सबसे ज्यादा है. 80% ऑफ द पॉपुलेशन इज बिटवीन 16-20 इयर्स ऑफ एज. तो जब बेस इतना बड़ा है, तो ऑब्वियसली ये पॉपुलेशन जब रिप्रोड्यूस करेगी तो बहुत ज्यादा एक्सप्लोसिव ग्रोथ होगी. स्टेबल प्री रिप्रोडक्टिव, रिप्रोडक्टिव लगभग बराबर है. प्री रिप्रोडक्टिव वो एज होती है जो आगे चल के रिप्रोड्यूस करेगी, और ये जापान का है. जापान नॉर्वे में ये होता है. प्री रिप्रोडक्टिव पॉपुलेशन बहुत कम है, मतलब ये पॉपुलेशन ग्रो नहीं कर रही है, डिक्लाइनिंग ग्रोथ रेट है. पूरी वर्ल्ड का इनफैक्ट ग्रोथ रेट कम होना चाहिए. इंडिया का हाल तो ये है, प्री रिप्रोडक्टिव इज वेरी वेरी बिग. सो व्हेन द प्री रिप्रोडक्टिव इज वेरी बिग, इट इज गोइंग टू लीड टू अ मैसिव एक्सप्लोजन इन पॉपुलेशन. थैंक यू ज्योति. फॉर पिरामिड आपको समझ में है, प्री रिप्रोडक्टिव इज बिफोर रिप्रोडक्शन 16-21 एज ग्रुप. रिप्रोडक्टिव इज लेट्स से 21-35 एज ग्रुप. पोस्ट रिप्रोडक्टिव इज आफ्टर 40 इयर्स ऑफ एज. आर यू अंडरस्टैंडिंग? प्री रिप्रोडक्टिव जो आगे चल के रिप्रोड्यूस करेगी, एंड व्हेन दे रिप्रोड्यूस, अगर प्री रिप्रोडक्टिव इतना बड़ा है, जब ये रिप्रोड्यूस करेंगे, देयर विल बी अ मैसिव मैसिव ग्रोथ ऑफ पॉपुलेशन. अंडरस्टूड? तो स्टेटस क्या है, कहां पे वो लाई करता है? स्टेटस इज डिटरमाइंड बाय द साइज ऑफ द
पॉपुलेशन, दूसरी स्पीशीज को कितना इंपैक्ट करेंगे. व्हाट इज पॉपुलेशन डेंसिटी बच्चों, कॉपी कर लीजिए यहां पे जल्दी. यस, फिजिक्स एंड केमिस्ट्री के एनसीईआरटी मार्किंग भी करवा देंगे, बट आई वॉन्ट फुल अटेंशन इन द क्लास बच्चों. नोबडी लीव्स एंड गोज. डेंसिटी पे बहुत एमसीक्यूज आते हैं. व्हाट इज डेंसिटी? नंबर ऑफ पीपल डिवाइड बाय एरिया. राइट, कितना पॉपुलेशन है डिवाइडेड बाय एरिया. इज दैट क्लियर? Is that clear, everybody? So, population divided by area. Thank you, Swanjali. Pay attention. 10 से 14 घंटा आराम से पढ़ाई हो रही है. Very good. तो ये है बेटा आपका N. Population size defined by area. Is that clear? Right, everybody? Right? Okay. So, आप मान लीजिए 200 पार्थिनियम प्लांट्स हैं, जो कांग्रेस ग्रास भी कहते हैं. वीड है ये, बहुत बड़ा वीड है. पे अटेंशन इन माय क्लास प्लीज. और एक सिंगल ह्यूज बैनियन ट्री है. तो आपको डेंसिटी पता चल गई. पॉपुलेशन डेंसिटी ऑफ बैनियन ट्री इज लो रिलेटिव टू दैट ऑफ पार्थिनियम अमाउंट्स. राइट, तो द टोटल नंबर ऑफ ऑर्गेनिजम्स डिवाइडेड बाय द टोटल नंबर ऑफ ऑर्गेनिजम्स डिवाइडेड by or the population or the number of organisms divided by the area. Is that clear? सबसे ज्यादा किसका होता है? Bacteria. आपको पता है bacteria की density कितनी ज्यादा होती है? Because their rate of reproduction is very high. Right? Relative densities क्या होती है? Relative in comparison में. Comparison. पहले कितना था, अभी कितना है? रिलेटिव डेंसिटी. तो आप देख रहे हो टाइगर की लाइन की रिलेटिव डेंसिटी कम होती जा रही है, ह्यूमन बींग्स की रिलेटिव डेंसिटी बढ़ती जा रही है, ट्रीज की रिलेटिव डेंसिटी कम होती जा रही है, बाकी सब चीजों की रिलेटिव डेंसिटी बढ़ती जा रही है. इज दैट क्लियर? राइट, सो देखो टाइगर सेंसस करते हैं हम, टाइगर की पॉपुलेशन. डेफिनेटली अभी हम बिकॉज इतना कंजर्वेशन एफर्ट्स लगा रहे हैं, सो डेंसिटी ऑफ द टाइगर इज इंक्रीजिंग. हमने बांधवगढ़ नेशनल पार्क, पेंच नेशनल पार्क, रणथंभौर नेशनल पार्क, बहुत सारे नेशनल पार्क्स बनाए हैं फॉर टाइगर पॉपुलेशन इंक्रीजिंग. बट ओवरऑल अगर आप ओवरऑल हाई पॉपुलेशन जो थी इनकी उससे कंपेयर करो, डेंसिटी डिक्रीज हो रही है. डेंसिटी पे 100% एमसीक्यू आएगा. रिमेंबर डेंसिटी एक वैल्यू नहीं होती, यू हैव टू काउंट द नंबर ऑफ ऑर्गेनिजम्स एंड डिवाइड बाई एरिया. सो जैसे मैं बात करती हूँ अगर इंडिया की बात की जाए, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिए. वेस्ट बंगाल की डेंसिटी बहुत ज्यादा है बिकॉज वेस्ट बंगाल का एरिया कम है. बांग्लादेश की डेंसिटी इज द मैक्सिमम इन द वर्ल्ड बिकॉज एरिया कम है, नंबर ऑफ पीपल ज्यादा है. सो इट इज ऑलवेज डिवाइडेड बाय एरिया. इज दैट क्लियर? इज दैट क्लियर एवरीबॉडी? अब एक काम करोगे, लाइक शेयर सब्सक्राइब करोगे, येस और नो में जवाब दो. करोगे आज का लेक्चर? सो पॉपुलेशन इज ऑलवेज द नंबर ऑफ ऑर्गेनिजम्स डिवाइडेड बाय एरिया, येस और नो? Yes, so finally with your support, पूरा चैप्टर हमने खत्म कर दिया. मजा आया? डेंसिटी पे बहुत questions आते हैं. एक लाइक, एक शेयर और एक सब्सक्राइब जरूर करना बच्चों. डन? मुझे तो बहुत मजा आया. आई होप यू enjoyed द लेक्चर एंड आई होप विदाउट एनी टेंशन यू विल बी एबल टू डू दिस चैप्टर रियली वेल इन द examinations. Yes, bye बच्चों. वी हैड टू fabulous sessions today. दोनों sessions एक बार घर जाकर दोबारा देखना मत भूलिएगा. Yes, lots of love. Bye, bachcho. Always remember, we Biotonic is there for you. Bye.